महफिल जमी थी, सारे दोस्त यार बैठे थे मेरे। महफिल जमी थी, सारे दोस्त यार बैठे थे मेरे। बस एक बात कही मैंने कि सिगरेट कौन कौन पिएगा, तो सारे के सारे ने हाथ खड़े कर दिए। पीता नहीं था मैं पहले, बस शौक के लिए हाथ लगा दी थी। पीता नहीं था मैं पहले, बस शौक के लिए हाथ लगा दी थी। अब तो इसे मैं छोड़ना ही नहीं चाहता, अब तो इसे मैं छोड़ना ही नहीं चाहता, क्योंकि भूलना है जो तुझे